यहाँ पर हमारी जो बाइक है वो एकदम रेडी है, रोड रोलर भी तैयार है। तो चलाते हैं रोड रोलर को और देखते हैं भाई किस तरीके से होता है। बाइक जो है खड़ी है, रोड रोलर को स्टार्ट कीजिए। स्टार्ट हो गया है भाई। और यार इस वीडियो में तो वास्तव में बहुत मजा आने वाला है भाई। और गाइस बाइक के ऊपर से रोलर निकल चुका है। आप बाइक की जो हालत है ना वो देख सकते हैं। और भाई मेरे दिल की जो धड़कन है वो यार इतनी ज्यादा तेज हो चुकी है कि आपको मैं यहाँ पर बता नहीं सकता।